مركز العلوم والحكم للدعوة والإرشاد. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فقال الله تبارك وتعالى قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار. تمام قسم کی تعریفیں وہ بڑائی وہ کبریائی وہ عظمت اللہ رب العزت کے لیے ہے جو ہمارا حقیقی مالک ہے حقیقی خالق ہے حقیقی مدبر ہے. لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو سرور کائنات فخر موجودات احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہیں اللہ تعالیٰ نے سارے کائنات کے لیے رحمت بنا کر نبی بنا کر مبعوث کیا. عزیز دوستو بزرگوں ماؤں بہنوں اور خواتین اسلام میں سب سے پہلے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جس طرح ہمیں اس مبارک مجلس میں ان تکلیفوں کے ساتھ پسینے اور پریشانی کے ساتھ جمع کیا ہے اس طرح ہمیں جنات الفردوس میں نہیں جمع کریں. چین و سکون اتفاق اور امن کے ساتھ جنات الفردوس میں جمع کریں. آمین یا رب العالمین. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ بچے کچھ ایام جو رمضان کے رہ گئے ہیں ان مبارک راتوں میں کثرت سے عبادت کرنے کی اللہ ہمیں توفیق بخشے. آمین یا رب العالمین. ایک مشہور مورخ ہیں ہسٹورین ہیں ان کا نام ہے عبداللہ المایورکی. عبداللہ المایورکی انہوں نے ایک بہت اہم کتاب لکھی اس کتاب کا نام میرے دوستو تحفۃ الاریب فی الرد علی اہل الصلیب عقل مندوں کے لیے ہتھیار اہل صلیب کے خلاف لڑنے کے لیے اہل صلیب کے خلاف یعنی عیسائیوں کے خلاف لڑنے کے لیے عقل مندوں کے لیے ہتھیار یہ کتاب کا نام ہے اور اس کا ترجمہ ہے. اس کتاب کو انہوں نے لکھی میرے دوستو یہ کتاب وہ کتاب ہے جسے ہر وہ آدمی پڑھنا چاہیے جو عیسائی اور یہودیت اور دوسرے مذاہب کے لوگوں سے گفتگو کرنا چاہتا ہے. یہ بیسک کتاب ہے ہر بڑا عالم اس کتاب کو پڑھے بغیر اس میدان میں آگے بڑھ نہیں سکتا. بہت ہی اہم کتاب ہے. اس کتاب کے لکھنے والے عبداللہ المایورکی. اس کتاب کے مقدمے میں انٹروڈکشن میں عبداللہ المایورکی نے ایک واقعہ نقل کیا. یہ واقعہ کیا ہے وہ خود اپنی آپ بیتی ان کے ساتھ جو ہوئی وہ لکھ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ میں میورکا اسپین کے قریب ایک جزیرہ ہے آئی لینڈ ہے وہاں کا رہنے والا ہوں. ہم لوگ سب عیسائی تھے ہم لوگ سب عیسائی کرسچن تھے اور میرے والد بھی عیسائی تھے اور میں عیسائی خاندان میں پیدا ہوا وہیں پلا وہیں بڑا وہیں میری تربیت ہوئی اور مجھے بچپن سے ہی عیسائیت سکھائی جاتی تھی چونکہ میرے والد بڑے پادری تھے پاسٹر تھے
तो इस वजह से मुझे ईसाइत की तालीम में, ईसाइत सिखाने में बहुत ज्यादा जोर दिया गया, बहुत सारी बातें मुझे सिखाई गई। जब मेरी उम्र सिर्फ 7 साल की थी तो मुझे बहुत सारे मालूमात हो गए, बहुत सारी बातें मैं जान चुका। तो मेरी ये मोहब्बत, मेरे शगफ, मेरे इस इंटरेस्ट को देख के मेरे वालिद ने मुझे कुस्तुलान भेजा, कास्टिलियो जिसे कहा जाता है स्पेन के अंदर, उस इलाके को मुझे भेज दिया गया। वहां पर एक छोटी यूनिवर्सिटी थी जिसमें ईसाइत की तालीम होती थी। ईसाइत सीखने के लिए सारे दुनिया से लोग इस यूनिवर्सिटी में आते थे। यहां पर पूरा बाइबल पढ़ाया जाता था और बाइबल की तफसीर सुनाई जाती थी, और उसके साथ साथ मंतिक, फलसफा, फिलॉसफी, लॉजिक और दूसरे उलूम यहां पर सिखाए जाते थे। मुझे इस यूनिवर्सिटी को भेज दिया गया, इस मदरसे को भेज दिया गया। मैं इधर गया और जाके और पुख्ता तालीम हासिल करने लगा। अब मैं वहां गया तो वहां के असातिज़ा ने मेरे इस इल्म को देखकर, मेरे इस इंटरेस्ट को देखकर उन्होंने मुझे बहुत चाहना शुरू कर लिया। यहां तक कि एक अहम उस्ताद थे, बल्कि तमाम उस्तादों के बड़े उस्ताद, तमाम पादरियों के बड़े पादरी, उनका नाम था लखलाओ, ये मुझे बहुत पसंद करते थे। यहां तक कि मुझे इन्होंने अपनी खास खिदमत के लिए चुन लिया। भाई ज्यादा मोमेंट्स की जरूरत नहीं है, बैठे रहें। जज़ाकअल्लाह खैर। तो लखलाओ ने कहा, कहते हैं कि लखलाओ ये तमाम असातिज़ा के उस्ताद थे, बल्कि सर पादरी थे। इन्होंने मेरी इस खूबियों को देखकर, मेरे इस इंटरेस्ट को देखकर, मेरे इल्म को देखकर मुझे चुन लिया खास खिदमत के लिए। तो मैं उनकी खास खिदमत करता था और उनके पास आता था, जाता था, और उनकी कुर्बत की वजह से बहुत सारी बातें मैं सीखने लगा। और ये वो आदमी थे जो रोजाना आके बाइबल की तफसीर सुनाते थे, रोजाना आके बाइबल की तफसीर सुनाते थे। यहां तक कि मेरे 10 साल गुजर गए, 10 साल मैंने ईसाइत सीखने में गुजार दी, 10 साल ईसाइत सीखने में गुजार दी। यहां तक कि एक दिन आया कि मेरे जो उस्ताद थे जिनका नाम लखलाओ था, वो मजलिस में नहीं आए तफसीर सुनाने के लिए, उस दिन नहीं आए क्योंकि वो बीमार हो गए थे। उनका एक खास कमरा था जिसमें वो जाते थे, जहां मुझे भी जाने की इजाजत नहीं थी, जबकि दूसरी चीजों में उठाना रखना, आना जाना, उनके घर के अंदर आना जाना, उनकी खास खास चीजें, खास खास किताबें, उन्हें देखने की मुझे बहुत इजाजत थी, लेकिन उस खास कमरे में मुझे भी इजाजत नहीं थी जिसमें वो सिर्फ रहते थे। जब भी बीमार पड़ जाते वो उस खास कमरे में चले जाते। तो इत्तफाकन से उस दिन वो बीमार पड़ गए, वो दिन मजलिस के लिए वो नहीं आए। तो मजलिस में तलबा जमा हुए, साहब ने गुफ्तगु की, साहब ने जो है बाइबल उठाकर पढ़ने की कोशिश की, और मजलिस खत्म हो गई। तो मैं मेरे उस्ताद की खिदमत के लिए गया और उनके पास जाकर बहुत देर तक बैठा रहा। तो उस्ताद ने मुझसे पूछा कि आज लोग आपने दर्स में क्या सुना, कौन सी आयतों को, है ना, कौन से वर्सेस की तफसीर आपने सुनी, और आप लोगों ने क्या गुफ्तगु की। तो अब्दुल्ला अल मायूरकी कहते हैं, तमाम उस वक्त उनकी उनका नाम जो है अब्दुल्ला नहीं था, मायूरकी के नाम से मशहूर थे, वो कहते हैं कि आज हमारे पास एक बड़ी ही अजीब और गरीब बात छिड़ गई। एक ऐसी आयत की तफसीर हम लोग करना शुरू किए, गुफ्तगु करना शुरू किए, जिसके ताल्लुक से हमको मालूम नहीं था। तो पादरी ने पूछा, लखलाओ ने पूछा कि कौन सी आयत। तो अब्दुल्ला मायूरकी ने आयत सुनाई, और आयत सुनाकर कहा कि यहां पर एक लफ्ज है जो फरकलीत, उनकी जबान में लफ्ज है फरकलीत। ये फरकलीत के लफ्ज के पास हम जब पहुंचे तो हम लोगों ने इख्तलाफ कर लिया, हमको समझ में नहीं आया कि ये फरकलीत का माना क्या है। तो उस्ताद ने कहा कि तो मजलिस कैसे खत्म हुई। तो अब्दुल्ला मायूरकी ने कहा कि बाज लोगों ने बाज राय दी, और मैं पहले मुताले से मुझे मालूम था फरकलीत एक नबी है, आने वाले नबी है, और जो है वो आखिरी जमाने में आएंगे। और उसके बाद मैं एक दूसरी तफसीर में पढ़ चुका था, फरकली से माना ये कि खुश रहना और डरते रहना, और मुख्तलिफ उन्होंने अकवाल सुनाए। मैंने मेरी राय जो थी मैंने मजलिस में पेश की, लोगों ने इख्तलाफ किया, लेकिन मजलिस खत्म हो गई, लेकिन हमने फैसला करके नहीं उठा, ऐसे ही मसले को पेचीदा डाल दिया, और ये चाहते थे कि आप सेहत
याब होकर, शफा याब होकर फिर मजलिस में आए, आकर हमको इस ताल्लुक से सही राय दें, फरकलीत का आखिर माना क्या है। तो लखलाऊ ने अब्दुल्ला मायरकी से कहा कि क्या तुझे मालूम है फरकलीत का माना क्या है। अब्दुल्ला मायरकी ने कहा कि मैं जो पहले से पढ़ा था वो सुनाते हैं। और वो पादरी कहते हैं कि याद रख लो, तुम जो भी कह रहे हो सब गलत है, तुम जो भी कह रहे हो सब गलत है, ये सही इल्म नहीं है। सही इल्म उनको हासिल है जिन्हें अल्लाह ताला ने इल्म में गहराई दी, जिन्हें अल्लाह ताला ने अर्रासिखून फिल इल्म बनाया, वो जानते हैं फरकलीत का माना क्या है। अब्दुल्ला मायरकी कहते हैं जैसे ही मैंने मेरे उस्ताद से ये चीज सुनी तो मैं बिदक उठा और उनका सर चूमने लगा, हाथ चूमने लगा, पैरों को चूमता रहा और उनसे मैं घिघाता रहा और उनसे मैं पूछता रहा कि आप मुझे बता दें फरकलीत का माना क्या है, फरकलीत का माना क्या है। वो शुरू में टकराए लेकिन मेरी इस हुज्जत को देखकर, मेरी इस जिद को देखकर, मेरे इस इसरार को देखकर वो आखिरकार कहने में आमद हो गए और उन्होंने कहा कि अब्दुल्ला मायरकी मैं तुझसे बहुत मोहब्बत करता हूं, तेरी खिदमत में बहुत खुश हूं, इसलिए मैं चाहता हूं कि ये राज की बात मैं तुम्हें बता दूं, ये राज की बात मैं तुम्हें बता दूं, ये राज की बात सिर्फ बड़े बड़े पादरी, बड़े बड़े पास्टर्स जानते हैं। मैं समझता हूं कि सारी दुनिया में बहुत कम लोग होंगे जो इस हकीकत से वाकिफ हैं। तो अब्दुल्ला अल-मायरकी ने कहा कि मैं बार बार इसरार किया, बोला कि बता दीजिए मुझे। तो आखिरकार मेरे उस्ताद ने, जो बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी के पूरी ईसाइत सीखने के लिए लोग सारी दुनिया से जमा होने वाली जगह, वहां का सदर रईस उस्ताद, बड़ा उस्ताद ये कह रहा है मेरे दोस्तों फरकलीत कोई और नहीं, फरकलीत का माना अहमद आता है और ये अहमद वो नबी है जिसका दावा अरब के लोग करते हैं और ये मुसलमान जिस नबी को मानते हैं वही फरकलीत हैं, इसके अलावा कोई और नहीं, यही हक है, सुन ले मेरे बेटा। मेरे दोस्तों ये पादरी ये हकीकत सुनाता है तो अब्दुल्ला मायरकी कहते हैं कि मैं ताज्जुब में पड़ गया कि ये मुसलमान जिन्हें हम जो है इज्जत नहीं देते, उनके करीब भी जाना हम पसंद नहीं करते, क्या वो लोग हक पर हैं, क्या वो लोग सही दीन की तबाह कर रहे हैं। तो लखलाऊ ने कहा कि हाँ हाँ वो सही दीन की तबाह कर रहे हैं। तो अब्दुल्ला मायरकी कहते हैं तो फिर मैं क्या करूं मेरे उस्ताद, क्या मैं जाके उनके पास जम जाऊं और सही दीन को अमल, सही दीन को अपनाऊं नहीं, उस पर अमल नहीं करूं। तो उनके उस्ताद ने कहा कि बेटा देखो ये मेरी ख्वाहिश है, मैं भी चाहता हूं कि उन लोगों के साथ जम जाऊं, लेकिन अगर मैं हकीकत उठाकर पेश करूं तो ये पूरे ईसाई मिल के मुझे कत्ल कर डालेंगे, मेरा खात्मा कर देंगे, मुझे कत्ल कर देंगे, मैं नहीं चाहता कि इस तरीके से जलील होकर मरूं, इसलिए मैं ये हकीकत को छुपाता रहा और मैं तुझसे कहता हूं कि तू भी हकीकत छुपाता रहे, अलबत्ता अगर इस बस्ती को छोड़कर तू मुसलमानों की बस्ती में चले जाए तो तेरे लिए बेहतर है, तू यहां पर रह के अगर इस हकीकत का इजहार करोगे, स्पेन में रह के इस हकीकत को उठाकर पेश करोगे तो याद रख लो ये जो आम ईसाई हैं तुम्हें कत्ल कर देंगे, ये सुनने के लिए तैयार नहीं है। उसके बाद लखलाऊ कहते हैं कि जान रखो अगर वो लोग मेरे पास आकर पूछे कि तुम्हारा खास शाकिर ये तफसीर सुना रहा है तो मैं पब्लिक के सामने सिर्फ ये कह सकूंगा कि ये गलत कह रहा है, पब्लिक के सामने मैं यही कहूंगा कि गलत कह रहा है, मैंने ऐसे नहीं कहा, और लोग तेरी बात नहीं सुनेंगे, लोग मेरी बात सुनेंगे और उसके पादाश में तुझे कत्ल कर दिया जाएगा। और मैं, उसके बाद वो पादरी अपनी राय पेश करता है कि मैं जो जानता हूं सो जानता हूं, मैं मानता हूं कि इसी हालत में मर जाऊंगा तो अल्लाह ताला मुझे माफ कर देगा, ये पादरी की गलत फहमी थी, है ना, उसे चाहिए था कि हक का ऐलान करें, हक के लिए खून बहाएं, हक के लिए मर मिट जाएं ताकि जन्नत हासिल हो जाए, ये दुनियावी जिंदगी में वो इस हक को छुपाकर आखिरत हासिल नहीं कर सकता, जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता, लेकिन ये पादरी की खाम ख्यालियां थी, दुनिया परस्त था, ये जो दौलत उसे मिल रही थी, ये जो नौको चाकर उसे मिल रहे थे, चाहता था कि इस दौलत को ना छोड़ें और ये लज्जत को खत्म ना करें, इस वजह से मेरे दोस्तों उसने अब्दुल्ला अल-मायरकी से कहा कि तुम इस बस्ती में हक का इजहार मत करो, इसे छुपाए रखो, अलबत्ता तू अगर मुमकिन हो तो मुसलमान के इलाकों में चले जा, इस बस्ती को छोड़कर तू हिजरत कर दे, वहां पर जाकर तू मुसलमानों के साथ मुसलमान बनकर रह जा, यहां ये चीज मुमकिन नहीं है। तो अब्दुल्ला अल-मायरकी ने कहा उसी मजलिस में, नहीं उस्ताद मैं हक छुपा नहीं सकता, मैं चाहता हूं कि हक पर रहूं और हक पर मरूं,
इसलिए मैं मुसलमानों के इलाके में जाने के लिए तैयार हूं। जब मैंने ये कहा तो पादरी ने मुझे 50 दीनार दिए और ढेर सारे सामान दिए, पहनने के कपड़े दिए, और उसके बाद मुझे उसने अलविदा कहा और यहां तक के हारबार में आके मुझे उसने कश्ती पर चढ़ाया और कहा कि जाओ मुसलमानों के इलाकों में मुसलमान बनकर रहो, यही हक है। तो अब्दुल्ला अल-मारूकी कहते हैं कि मैं सफर करके सीधा टूनिस पहुंचा, एक मुसलमान इलाका है, टूनिस पहुंचा। वहां पर पहुंचा, जैसे मैं पहुंचा तो खबर पहुंच गई कि फुलां लखलाओ के शागिर्द आए हैं, बहुत बड़े पास्टर हैं, बहुत बड़े पादरी हैं। तो सारे ईसाई उस इलाके के जमा हो गए और मेरी बहुत खातिर मदारत की, मुझे आंखों के पलकों पर रखा और 4 महीने तक मेरी जिंदगी ऐशो आराम से गुजर रही थी और 4 महीने तक मैं मेरी हकीकत को छुपाए रखा और उनके दरमियान बतौर पास्टर जिंदगी गुजार रहा था। जैसे ही 4 महीने गुजर गए मैंने एक मुसलमान से मुलाकात की। मुसलमान से मुलाकात करने के बाद मैंने पूछा कि तुम्हारे इस इलाके में कोई सरदार ऐसा है जो हम ईसाइयों की जबान समझता है? तो लोगों ने कहा हाँ हाँ है, एक नाम जिनका नाम शेख अहमद है, ओ ये ईसाई जबान समझते हैं और पुख्ते मुसलमान हैं, अहले इल्म में से शुमार होते हैं। तो लोगों ने मुझे लेकर जाकर उन शेख अहमद के पास छोड़ दिया। मैं उनके पास उतरा, मैंने कहा कि मैं आपसे एक अकेले में गुफ्तगू करना चाहता हूं, मैं आपसे अकेले में गुफ्तगू करना चाहता हूं। तो शेख अहमद ने लोगों को हटा दिया और मुझे कमरे में लेकर गए। मैं उनके साथ बैठा, बैठकर मैंने पूछा क्या आप मुझे जानते हैं, मैं पूछा कि क्या आप मुझे जानते हैं। शेख अहमद ने कहा कि क्यों नहीं जानता, आप बस्ती में आए तो शोहरत इतनी हुई, सारे ईसाई जमा हो गए, आपकी क्या क्या खातिर मदारत हुई और आपका मर्तबा ईसाइयत में मैं जानता हूं। हम ईसाइयत की इज्जत करते हैं, हम मानते हैं कि वो लोग बातिल में है, लेकिन एक दूसरे की मजहब की इज्जत करना ये हमारा इस्लाम सिखाता है। हमारे अंदर दूसरे मजहब के लोगों के साथ नफरत करना और उनका जो है खून खराबा करना ये हमारा तरीका नहीं है। दूसरे मसलक खास तौर पर उनके उलमा की इज्जत इस्लाम सिखाता है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके जो बड़े बड़े हैं पादरी हैं उन्हें कत्ल नहीं करने का हुक्म दिया है, अगरचे के वो जिहाद के मैदान में आ जाए, अगरचे के वो जो ऐसे ममलकत से ताल्लुक है जो इस्लाम के दुश्मन है। बहरहाल शेख अहमद ने उन्हें समझाया। ये सारी बातें सुनकर उन्होंने अब्दुल्ला अल-मारूकी ने कहा कि नहीं नहीं हकीकत बात यह है कि मैं इस्लाम में तहकीक किया और मैं चाहता हूं कि मुसलमान हो जाऊं, मैं चाहता हूं कि आपके हाथों में मुसलमान हो जाऊं, इसलिए मैंने ऐसा ऐसा किया। इन्होंने अपनी पूरी तारीख उठाकर पेश की तो शेख अहमद ताज्जुब में पड़ गए, खुश हो गए और चाहे कि इन्हें सबके सामने बुलाकर मुसलमान हो जाएं। तो अब्दुल्ला अल-मारूकी ने कहा कि नहीं नहीं मेरी ख्वाहिश यह है कि आपको मालूम हो जाए कि मेरा मर्तबा इनके दरमियान क्या है। आप सुने होंगे लेकिन हकीकत में आपको जान लेना चाहिए कि मेरा मर्तबा इनके दरमियान कितना है और ये लोग मेरे इस्लाम कबूल करने के बाद क्या रिएक्ट करते हैं, ये भी आपको देखना चाहिए। तो शेख अहमद ने कहा कि ये तो बात बिल्कुल अब्दुल्ला बिन सलाम जैसी हो गई। अब्दुल्ला बिन सलाम एक सहाबी मदीने में जब उन्होंने इस्लाम कबूल किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, 3 सवाल किए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत को चेक किया और उसके बाद जब मुसलमान होने को आए तो उन्होंने कहा कि आया रसूलल्लाह आप यहूदियों को बुलाइए, बुलाकर मेरा मर्तबा उनसे पूछिए, आप उसके बाद देखें क्या करते हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों को जमा किया, सबसे गुफ्तगू की और पूछा कि अब्दुल्ला बिन सलाम के ताल्लुक से आप लोगों की राय क्या है। तो पूरे यहूद एक जबान होकर कहे कि वो हमारे बड़े हैं, हमारे आलिम है, हमारे बड़े आदमी हैं, हम उनसे इरशादात लेते हैं, हम उनसे तौजीहात लेते हैं, वो बहुत अच्छे आदमी हैं, बहुत सारी बातें उन्होंने कही। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये साहब अगर मुसलमान हो जाएं तो क्या। तो ये यहूदियों ने कहा कि हरगिज नहीं, वो मुसलमान हो नहीं सकते, वो कैसे मुसलमान होंगे, वो तो हमारे बड़े हैं, हमारे आलिम हैं, ऐसी वैसी बातें कहने लगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्ला बिन सलाम से कहा कि आप आ जाएं। आप अब्दुल्ला बिन सलाम यहूदियों के सामने आए तो यहूदियों ने उन्हें ताक कर देखा, घबरा गए, परेशान हो गए और अब्दुल्ला बिन सलाम ने सबके सामने ठहर कर शहादत की उंगली उठाकर सब यहूदियों के सामने कलिमे शहादत पढ़कर इस्लाम के दायरे में दाखिल हो जाते हैं मेरे दोस्तों। और यहूदी उसके बाद क्या कहने लगे, बोले कि ये आदमी तो जो है झूठा है, इसे हम सरदार नहीं मानते, ये हमारा आलिम नहीं हो सकता,
ये शहादत पढ़ने से पहले उनका तरीका, शहादत पढ़ने के बाद तरीका, देखिए मेरे दोस्तों यही चीज हो रही है। और अब्दुल्ला बिन मायरुकी को नहीं मालूम अब्दुल्ला बिन सलाम कौन थे, लेकिन उन्होंने चाहा कि शेख अहमद को बता दें कि इनका मर्तबा क्या है। तो शेख अहमद ने कहा कि याद रख लो, इससे पहले एक हमारे सहाबी है, उनके साथ भी यही वाकया पेश आया है, नहीं कोई हर्ज नहीं, मैं आपके लिए पूरे ईसाइयों को जमा करता हूं। पूरे ईसाइयों को जमा करते हैं और पूछते हैं कि ये जो पादरी फुला आए थे, इनका मर्तबा आपके पास क्या है? तो बोले कि ये तो बहुत बड़े मदरसे से फारिग हैं, सारी ईसाइयत का अड्डा मरकज से फारिग हैं, ये बहुत बड़े आलिम हैं, हम इनकी इज्जत करते हैं, हम इनके लिए पलकों को बिछाएंगे, इनके लिए जो चाहे हम करेंगे। तो शेख अहमद ने कहा कि भाई अगर ये मुसलमान हो जाए तो? उन्होंने कहा कि मुसलमान ये मुमकिन नहीं, हो नहीं सकती, ये कैसे मुसलमान हो जाएंगे, कैसे मुमकिन है? तो शेख अहमद ने अब्दुल्ला अल-मायरुकी से कहा कि अब आए आप इनके सामने गुफ्तगु कीजिए। अब्दुल्ला मायरुकी आए, ताज्जुब में पड़ गए ये लोग, देखते रहे, और अब्दुल्ला मायरुकी ने सबके सामने कलीमे शहादत पढ़ा और अपने इस्लाम का ऐलान किया, अपने इस्लाम का ऐलान किया। तो फिर ये ईसाई उनके खिलाफ बदल गए, गालियां बकने लगे, और उसके बाद मजलिस बर्खास्त हो गई। मेरे दोस्तों अभी अब्दुल्ला मायरुकी जो इस्पानी जबान बोलते थे, स्पेनिश लैंग्वेज बोलते थे, उस जमाने की लैटिन बोलते थे, ये आए तूनिस में उतरे, अपने ईमान का सबूत दिया, कलीमे शहादत पढ़े, और उसके बाद मेरे दोस्तों बाकायदा अरबी जबान सीखते हैं, और बाकायदा जितनी मेहनत इन्होंने ईसाइयत सीखने में गुजारी दुगनी मेहनत करते हैं, और अरबी जबान के माहिर बनते हैं, और पुख्ता इल्म हासिल करते हैं, तफसीर हदीस फिक्र सीरत तारीख इन उलूम में माहिर बनते हैं, और अपनी जिंदगी के आखिरी अय्याम में, आखिरी जमाने में मेरे दोस्तों इन्होंने एक अजीम किताब लिखी जिसका जिक्र आपने सुना, तोहफतुल अरीब फि रद्दी अला अहले सलीब, अकलमंदों के हथियार अहले सलीब के खिलाफ लड़ने के लिए, इस नाम से इन्होंने किताब लिखी, और ऐसी मोतबर किताब लिखी मेरे दोस्तों, इसमें इन्होंने ईसाइयत के उन किताबों से हवाला दिया, उन उलमा से हवाला दिया, बड़े बड़े, क्योंकि सबसे बड़े पादरी से पढ़े थे, तो इल्म में इनकी इतनी पुख्तगी थी कि इनका मुकाबला कोई नहीं कर सकता, ईसाइयत भी, ईसाइयत के बड़े बड़े पास्टर भी इनके इल्म का मुकाबला नहीं कर सकते। बड़ी मजबूत इन्होंने किताब लिखी, आज भी ये किताब मौजूद है, जबकि किताब कब लिखी गई मेरे दोस्तों, 300-400 हिजरी की किताब है, आज भी किताब मौजूद है, आज भी इनका मुकदमा मौजूद है, और अहले हक के लिए आज भी ये बहुत बड़ी सबूत है जो दे रहे हैं मेरे दोस्तों। तो ये पादरी कौन था जिसने आखिरकार अब्दुल्ला अल-मायरुकी को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हक्कानियत जो इंजील में मौजूद है उसका जिक्र किया? कौन थे, कैसे इनको मालूम? फराकलीत का माना इन्होंने अहमद कैसे किया? इसे माना यह है कि ईसाइयत के जो बड़े बड़े पादरी हैं, यहूदियत के जो बड़े बड़े उलमा हैं, उनको हक क्या है मालूम है, और कुरान भी यही कहता है मेरे दोस्त, कुरान भी यही कहता है, यजिदूनहु मक्तूबन इन्दहुम फित्तौरात वल इंजील, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आए हैं इनका जिक्र उनके किताब में है, कुरान कह रहा है, कुरान कह रहा है कि तौरात में भी इसका जिक्र है और इंजील में भी इसका जिक्र है। सुभान अल्लाह, जब कुरान ने कह दिया तो मेरे दोस्तों आज भी आप ओल्ड टेस्टामेंट उठाकर देखिए और आज भी आप न्यू टेस्टामेंट उठाकर देखिए, ये फरकलीत मौजूद है, लेकिन फरकलीत का इन्होंने गलत तर्जुमा किया। फरकलीत का माना मेरे दोस्तों अहमद का आता है, ऐसा आदमी जिसकी बहुत तारीफ होगी, ऐसा आदमी जिसकी तारीफ आसमानों में भी होगी, जमीन में भी होगी, उसे फरकलीत कहते हैं। और ये फरकलीत लफ्ज मेरे दोस्तों कदीम यूनानी लफ्ज है, कदीम ग्रीक लैंग्वेज है, कदीम ग्रीक लैंग्वेज, जबकि हम जानते हैं ईसा अलैहिस्सलाम ग्रीक नहीं बोलते थे, और मूसा अलैहिस्सलाम ग्रीक नहीं बोलते थे, मूसा अलैहिस्सलाम बल्कि पूरी बनी इसराइल हमेशा ये इब्री जबान बोलते थे, इब्री हिब्रियो लैंग्वेज, हिब्री जो लैंग्वेज है जो मर गई थी दोबारा जिंदा करने की कोशिश कर रहे हैं, एक जबान मर जाए तो दोबारा उसे जिंदा नहीं कर सकती, याद रख लीजिए, एक मरतबा एक जबान मर जाए उसे आप दोबारा जिंदा करें तो अपनी शबाब को नहीं आती, अपनी ताकत के साथ दोबारा वापस नहीं आती, वो बूढ़ी की बूढ़ी रह जाती है, यहूद जानते हैं, लेकिन जबान की मोहब्बत इतनी कि सारा इसराइल इन्होंने हिब्रियो बना रखा है, इसके लिए पता नहीं क्या क्या कोशिश करते हैं, और ये जबान पढ़ाने के लिए सारी एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। बहरहाल जैसे मैंने बताया, एक जबान मर जाए तो दोबारा उसके जिंदा करना मुमकिन नहीं, इसीलिए अल्लाह ताला ने अरबी जबान की ऐसी हिफाजत की, ऐसी हिफाजत की कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो जबान बोली जा रही है आज भी वो जबान आप बोलेंगे तो समझी जाएगी, कुरान की जबान आज भी लोग बोलते हैं, ये जो जबान, ये जो स्पैन है, ये जो मुद्दत है, ये मुद्दत में कहीं पर भी अरबी जबान मार नहीं खाई,
कहीं पर भी अरबी जबान खत्म नहीं हुई, बल्कि जैसे ही वक्त बढ़ते जाता है, मुद्दत बढ़ती जाती है, ये जबान पुख्ती होती जा रही है, इसमें किताबें लिखी जा रही हैं और मजबूत होती जा रही है। अल्लाह ने जबान की गैर मामूली हिफाजत की, क्योंकि इसमें अल्लाह का आखिरी कलाम कुरान पाक आप अल्लाह ताला की किताब मौजूद है, इसलिए अल्लाह ताला ने इसकी गैर मामूली हिफाजत की। मेरे दोस्तों, बहरहाल फरकलित मेरे दोस्तों, ये ग्रीक वर्ड है, ये ईसा अलैहि सलाम का इस्तेमाल करदा लफ्ज नहीं है। ईसा अलैहि सलाम या तो फिर इब्री बोलते थे या तो फिर आरामी जबान बोलते थे। आरामी जबान फलस्तीनियों की जबान थी, बनो इसराइल इब्री बोलते थे, ये जो आम फलस्तीनी थे वो लोग आरामी जबान बोलते थे। ईसा अलैहि सलाम या तो फिर इब्री जबान बोले होंगे, बड़ी मुश्किल से हो सके आरामी जबान बोले होंगे। ये दोनों जबानों में मेरे दोस्तों बाइबल मौजूद नहीं है। बाइबल का सबसे कदीम नुस्खा आप समझ लें, सबसे कदीम नुस्खा और सबसे कदीम वर्शन आप उठाकर देखेंगे, वो है मेरे दोस्तों ग्रीक लैंग्वेज में लिखा हुआ है। ग्रीक लैंग्वेज, ग्रीक क्या है, ग्रीस की लैंग्वेज है, जिसे हम ग्रीस कहते हैं, यहां की जबान है। और ईसा अलैहिस्सलाम कभी भी इस बस्ती में नहीं आए, और ना जो है ये लोग ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने में आकर इनके पास इस्लाम कबूल किए, ऐसे कुछ भी नहीं मेरे दोस्तों। ये बाद के दौर में, बाद के जब लोग आए उन्होंने तर्जुमा किया, असल बाइबल का नुस्खा मौजूद नहीं है। ये एक बचा कुचा यही नुस्खा है जो आज के हिसाब से आप देखने जाएंगे बड़ी मुश्किल से 300 साल पुराना है, बड़ी मुश्किल से 350 साल पुराना है, उससे कदीम नहीं है। अब ये इसका तर्जुमा हुआ, ये ग्रीक में जो लफ्ज इस्तेमाल किया गया है फरकलित, ये ग्रीक वर्ड है, इसका इन्होंने तर्जुमा किया अरबी में। अब अरबी में तर्जुमा करने वालों को मालूम है फरकलित का माना अहमद है, लेकिन ये जालिमों ने अरबी में फरकलित का माना अहमद नहीं लिखा, बल्कि एक दूसरा लफ्ज लिखा जिसका अलमुअज्जी एक लफ्ज लिखकर उधर बिठा दिया, क्योंकि इनको डर है कहीं अहमद लिख दिया जाए पूरे ईसाई मुसलमान हो जाएंगे, कोई बाकी नहीं रहेगा, सब मुसलमान हो जाएंगे, इसलिए तहरीफ करके इन्होंने एक दूसरा लफ्ज लाकर इधर बिठाया मेरे दोस्तों। तो ये कौन लोग हैं ईसाईयत में जो हक जानते हैं? और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुस्लिम शरीफ में कहा कि इन्नल्लाह नज़रा इलल इबाद, अल्लाह ताला ने अपने बंदों की तरफ देखा और सब पर लानत भेजी, चाहे अरब हो या अजम हो, क्योंकि वो काफिर थे, सब काफिर थे, सब पर अल्लाह लानत भेजी, सिवाय इल्ला बकाया मिन अहलिल किताब। नबी सल्लम कहते हैं, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, कि बास अहले किताब के लोग हैं उन्हें अल्लाह पसंद करता है, अल्लाह ने उन्हें काफिर नहीं कहा। वो कौन है ये बकाया मिन अहलिल किताब कौन है? और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब तौहीद का ऐलान किया, तौहीद की तरफ लोगों को बुलाया, मक्के में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौहीद का बोलबाला किया, तो हम सबको मालूम है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहले ईमान लाने वाले वरका बिन नौफल है मेरे दोस्तों, है ना, एक ऐसे आदमी जिन्होंने ये कहा कि अगर मैं जिंदा हूं तो मैं तुम्हारी खिदमत करूंगा, मैं तुम्हारे दीन की मदद करूंगा। ये खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के रिश्ते के चचा थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही आई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेकरार हुए, यहां तक इतने बेकरार हुए कि ये समझने लगे कि वो मर जाएंगे। तो खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने इनके पास तफसील सुनी तो उनके फौरन जहन में वरका बिन नौफल का जिक्र आया, याद आए वरका बिन नौफल, क्योंकि उनकी बातें भी तकरीबन इन्हीं की बातें जैसी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा वरका रज़ियल्लाहु अन्हा के पास पहुंचते हैं, और वरका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं कि कौन आते हैं आपके पास? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रेल का जिक्र किया। पूरी तफसील सुनने के बाद मेरे दोस्तों वरका बिन नौफल ने कहा कि ये वही नामूस है जो मूसा के पास आया करता था, ये वही फरिश्ता है जो मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया करता था। और उसके बाद उसी वक्त वरका बिन नौफल ने कह दिया कि ऐ मोहम्मद, जान रखो तुम्हारी कौम तुम्हें इस बस्ती से निकाल देगी, और याद रखो अगर मैं जिंदा रहूंगा उस वक्त तुम्हारे लिए लड़ूंगा और तुम्हारे लिए मर मिटूंगा। ये ईमान की निशानी है। और उसके बाद मेरे दोस्तों इन्होंने बहुत ही जबरदस्त पेशंगोई सुनाई, बोले कि तेरी कौम तुझे निकाल देगी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विदक उठे, बोले अब मुखरिजी यहुम, मुझे बस्ती से निकाल देंगे, मुझे मक्का छोड़ के निकाल देंगे। वैसे ही हुआ मेरे दोस्तों, 13 साल के बाद हम देखते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का छोड़ने पर मजबूर हो गए, मदीना चले गए। तो ये वरका बिन नौफल कौन थे, कैसे इनके पास इल्म आया,
कैसे ये फौरन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान लिए। तो माना यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हदीस में कहा कि बाज अहले किताब के हैं जो हक में हैं, जो काफिर नहीं है, उनके पास इल्म की रोशनी है। और मेरे दोस्तों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने से पहले एक बहुत बड़ी हस्ती गुजरी है जिनका नाम ज़ैद बिन अमर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में रिसालत का ऐलान करने से पहले मक्के के अंदर एक बहुत बड़े आदमी थे जिनका नाम ज़ैद बिन अमर, जिनके लड़के सईद बिन ज़ैद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाते हैं और उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के बहनवी थे। सईद बिन ज़ैद उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के बहनवी थे। जब उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी बहन को मारा है ना, आप जानते हैं वाकया, तो उस वक्त जो साहब बाहर आके उमर बिन खत्ताब से गुफ्तगू किए मेरे दोस्तों, वो सईद बिन ज़ैद हैं। और ये सईद बिन ज़ैद वो हैं जो अशर अल मुबशरा में उनका शुमार होता है, 10 ऐसे लोग जिन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में जन्नत की खुशखबरी दे दी, उसमें से सईद बिन ज़ैद हैं। सईद बिन ज़ैद किसके लड़के हैं? ज़ैद बिन अमर के लड़के हैं। ज़ैद बिन अमर के ताल्लुक से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो दीन इब्राहिमी में थे और वो जन्नत जाएंगे और क़यामत के दिन वो अकेले उठाए जाएंगे। वो उस वक्त तौहीद सुनाए जब सारा अरब काफिर था, सारा अरब मुशरिक था, जहां कहीं जाए बुत परस्ती थी। उस वक्त इन्होंने तौहीद सुनाई और इनके अशआर मौजूद है मेरे दोस्तों। ये करते क्या थे? मक्के के वादियों में घूमते, मक्के के लोगों से मुलाकात करते, जहां कहीं भी शिर्क हो रहा वहां जाके ठहर कर रोकते, लोगों से कहते कि लोगों बुत परस्ती मत करो। और ये जो ज़ैद बिन अमर थे बहुत मशहूर थे मेरे दोस्तों, इसीलिए जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुशरिकीन मक्का कहा कि ये साबी हो गए। ये क्या हो गए? साबी। साबी मेरे दोस्तों उस फिरको को कहते हैं अरब जो किसी दीन की इत्तबा नहीं करते। अब यही साबी मेरे दोस्तों ये अरब ज़ैद बिन अमर को कहते थे। ये मुशरिकीन ज़ैद बिन अमर को जब उन्होंने तौहीद पेश किया तो कहते थे कि सबा ज़ैद, ज़ैद जो है साबी बन गया, बेदीन हो गया। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तौहीद का ऐलान किए तो वही तोहमत लगाई गई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। तो ज़ैद बिन अमर के पास इल्म कैसे आया? वरका बिन नौफल के पास इल्म कैसे आया? तो मेरे दोस्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस से बात मालूम हो गई कि बाज अफराद ऐसे हैं जो हक पर थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में। और यही चीज मेरे दोस्तों हम सलमान अल फारसी की जिंदगी में देखते हैं। देखे नहीं देखे, सलमान फारसी के ताल्लुक से बहुत मशहूर वाकयात हैं कि ये ईरान में पैदा हुए है ना, और ये मजूसी थे, आग की इत्तबा करते थे। और जब एक मरतबा ऐसे हुआ कि उनका दिल कुशादा हो गया, आग की इबादत से नफरत किए, ईसाई बन गए। अब ईसाई बने एक मुद्दत तक रहे, ईरान से हिजरत करके शाम गए, वहां पर एक पादरी की खिदमत किए बहुत मुद्दत तक। और वो पादरी मरने के करीब सलमान अल फारसी से कहा कि देखो हक ये है कि तुम एक दूसरे पादरी के पास चले जाओ। वो हक जानते हैं, ये एक पादरी से दूसरे पादरी, दूसरे से तीसरे पादरी, तीसरे पादरी के पास आते हैं, लेकिन लंबी मुद्दत गुजारते हैं मेरे दोस्त। ये ऐसे आदमी हैं जो हक के लिए बहुत मुद्दत तक, बहुत लंबी जिहाद इन्होंने लड़ी। कहा जाता है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए इनकी उम्र 100 साल से ज्यादा थी, 100 साल से ज्यादा थी, यानी एक बहुत बड़ी मुद्दत ये तौहीद की तलाश में थे। तीन पादरियों की खिदमत किए और एक एक पादरी के पास 10 साल 15 साल खिदमत किए। और एक पादरी मरता तो दूसरे पादरी की तरफ इशारा करता और दूसरा तीसरे की तरफ इशारा करता। और आखिरी जो पादरी थे उन्होंने हकीकत खोल के बयान कर दिया कि देखो भाई, हमारी किताबों में लिखा हुआ है नखलिस्तान में एक नबी जाहिर होगा, खजूर के झाड़ियां जहां ज्यादा होती हैं वहां पर एक नबी नमूदार होने वाला है और वो अरबी जबान बोलेगा और उसका नाम अहमद है। ये पूरी तफसील सुना के गुजर जाते हैं। सलमान फारसी बाकायदा शाम से सफर करके मदीना पहुंचते हैं, नखलिस्तान पहुंचते हैं और इंतजार करते रहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्की जिंदगी गुजार के हिजरत करके मदीना में आते हैं तो यहूदियों के बाद ये मशहूर होती है। एक यहूदी से सलमान फारसी सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाके इस्लाम कबूल कर लेते हैं। और आखिरी पादरी निशानी छोड़कर जाता है, कहता है कि आखिरी जमा नबी आखिरी जमा जो है वो हदिया कबूल करेंगे, वो सदका कबूल नहीं करेंगे। और सलमान फारसी ने एक मरतबा सदका देकर देखा, एक मरतबा हदिया देकर देखा तो नबूवत की निशानी जाहिर हो गई, तो आखिरकार मुसलमान हो गए। तो सलमान अल फारसी को ये हकीकत सुनाने वाले पादरी थे मेरे दोस्तों, ये पास्टर्स थे, ये फादर्स थे जिन्होंने सलमान अल फारसी को हकीकत सुनाई। और यही चीज हम देखते हैं सीरत में, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्हाब हबशा हिजरत कर जाते हैं तो वहां पर नजाशी से मुलाकात होती है और नजाशी जाफर अत्तैयार की तकरीर सुनता है और तकरीर सुनने के बाद उन्हें इजाजत दे देता है,
दूसरे दिन जब दूसरे लोग जाके बहकाते हैं, कहते हैं कि नहीं नहीं ये ईसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से गलत अकीदा रखते हैं, दूसरे दिन मजलिस में बुलाता है और जाफर तैयार से फिर तकरीर सुनता है, और जाफर तैयार की तकरीर सुनकर सूरह मरियम पढ़कर जब सुनाया जाता है उसके आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं और नजाशी उठते हैं, उठकर जाकर एक लकीर खींचकर कहते हैं हक और मैं जो कह रहा हूं, हम जिस अकीदे में हैं और ईसा अलैहिस्सलाम जो है और वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों इस लकीर की तरह हैं, बिल्कुल सेम हैं, दोनों में कोई फर्क नहीं। कैसे नजाशी को मालूम हुआ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अकीदा वही है जो ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा। तो माना यह है मेरे दोस्तों, इन वाकया से हमको बात मालूम होती है कि यह ईसाइत के पास हक मौजूद था। और मेरे दोस्तों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहजाब के बाद खतूत लिखे, बड़े बड़े बादशाहों से मुखातब हुए, हिरकल को खत लिखे, हिरकल से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, हिरकल के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खत लिखा, मिन मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह व रसूलिह इला अज़ीम अर्रुम, हिरकल अस्लिम तस्लम, इन्नी अदउक बिदिआयत अलइस्लाम, अस्लिम तस्लम, युतिक अल्लाह अजरक मरतैन, फइन तवल्लैत फअलैक इस्मु अलअरीसीयीन, قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पुरखत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह के तरफ से हिरकल के लिए जो रूम का बादशाह है, तुम इस्लाम कबूल कर लो अमन में रहोगे, इस्लाम कबूल कर लो अमन में रहोगे, और याद रख लो तुम अगर इस्लाम कबूल नहीं करोगे, अगर इस्लाम कबूल कर लोगे अल्लाह ताला तुम्हें दो अजर देगा, दो अजर देगा। एक अजर क्या है, तुम इस्लाम में आ जाओगे, तुम्हारा इस्लाम इसका सवाब भी तुम्हें मिलेगा, और तेरी पूरी कौम मुसलमान हो जाएगी उसका भी सवाब तुझे मिलेगा, दो सवाब मिलेंगे तुझे। फइन तवल्लैत फअलैक इस्मुल अरीसीयीन, अगर तू मुंह फेर ले, हक कबूल ना करे, तो तुझे तेरा गुनाह भी मिलेगा और अरीसीन का भी गुनाह मिलेगा। आप सल्लम यहां पर अरीसीन का जिक्र करते हैं। ये अरीसीन कौन है, ये अरीसीन की तहकीक क्या है, ये जानने के लिए मेरे दोस्तों थोड़ा हमको तारीख देखना पड़ेगा, ईसा अलैहिस्सलाम का जमाना देखना पड़ेगा। हम जानते हैं ईसा अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तकरीबन 570 पर या फिर 570 साल पहले आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश और ईसा अलैहिस्सलाम आसमान में जाने तक का ये जो फासला है, ये मुद्दत है, ये 570 साल का तकरीबन है मेरे दोस्त। 570 साल के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, यानी कभी भी ऐसा देखने को नहीं मिला कि एक नबी या फिर रसूल के बाद इतनी मुद्दत कोई नबी नहीं आए, इतनी मुद्दत कोई रसूल नहीं आए, ऐसी मिसाल तारीख में नहीं मिलती मेरे दोस्त। अल्लाह का कानून यह होता है कि एक नबी भेजता है और वो नबी खत्म हो जाए तो थोड़ी मुद्दत के बाद एक दूसरे नबी आ जाते हैं। बाज़ वक़्त एक ही दौर में नबियों का आना हम साबित जानते हैं, और रसूल आते हैं, एक रसूल आते हैं, वो अपनी शरीयत सुनाते हैं, जब तक उनकी शरीयत बाकी रहती है दूसरा कोई रसूल नहीं आता, जब वो शरीयत खत्म हो जाती है तो एक दूसरा रसूल अल्लाह ताला भेजता है, यानी इतनी तवील मुद्दत नहीं होती है। लेकिन हम देखते हैं ईसा अलैहिस्सलाम और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान 770 साल का एक तवील अरसा है, एक तवील अरसा है। यह क्यों, तारीख देखने से मालूम होती है मेरे दोस्तों बात। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जब ईसा अलैहिस्सलाम आए, ईसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी मुख्तसर ये है मेरे दोस्तों कि वो बचपन में कहाँ रहे, उनकी पैदाइश एक बहुत बड़ी चमत्कार थी, हम जानते हैं बहुत बड़ा मिराकल था। वो पैदा हुए यरूशलम में, है ना, जिसे जेरूसलम कहते हैं, वहां पर पैदा हुए, और पैदाइश के बाद इनकी 30 साल की जिंदगी कहाँ गुजरी, ये कहाँ रहे, क्या ये बैतुल मक़दिस में रहे या फिर कहीं इन्हें इनकी वालिदा ने दूर भेजकर इनकी तरबियत की, तफसील कोई नहीं जानता, तफसील दुनिया में कोई नहीं जानता मेरे दोस्तों। जितना हम मुसलमान ईसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से जानते हैं उतना ईसा भी नहीं जानते, याद रख लीजिए, उतना ईसाई भी नहीं जानते, ये क्रिश्चियंस नहीं जानते, याद रख लीजिए। ईसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से हमारे पास बहुत ज्यादा तफसील है मेरे दोस्तों। तो नबी ईसा अलैहिस्सलाम कहां रहे, किधर रहे, उनकी तहकीक नहीं मालूम। वो अचानक जब उनकी उम्र 30 साल की होती है दावत के मैदान में आते हैं और बहुत ही यानी फुल फ्लेज दावत करते हैं, 3 साल की मुद्दत दावत करते हैं और बड़ी भयानक दावत करते हैं, ऐसी मिसाल कहीं कम मिलती है मेरे दोस्त। यहूदियों को इन्होंने इतना डराया कि यहूदी ऐसे जालिम थे कि इन्होंने कबूल नहीं किया। अगर दूसरी कौम होती कब का बदल जाती,
तीन साल तक मेरे दोस्तों फुल फ्लज दावत का काम करते हैं, और ये तीन साल में इन्होंने मुर्दे को जिलाकर दिखाया, अंधे को आंख देकर दिखाई, और कोड़ी को सेहतमंद कर दिखाया, हर किस्म के मौजजा दिखाए, यहूदियों को चाहा के किसी ना किसी तरीके से मनवा ले, लेकिन माने नहीं। और आखिरकार जालिम ने रोमियों के हाथ में ईसा अलैहि सलाम को बेच दिए, कहे कि इन्हें कत्ल कर दिया जाए। और हम वाकया जानते हैं कि अल्लाह ताला ने उन्हें उठा लिया ऊपर, एक दूसरे को जिसने ईसा अलैहि सलाम को फंसाया था उसे ईसा अलैहि सलाम का चेहरा दे दिया गया, और ईसा अलैहि सलाम को अल्लाह ईसा अलैहि सलाम को अल्लाह ताला ने ऊपर उठा लिया, जैसे अल्लाह ताला कहता है बर रफअहु अल्लाह इलैह, अल्लाह ताला ने ईसा अलैहि सलाम को ऊपर उठा लिया। वमा कतलूहु वमा सलबूहु वलकिन शुब्बिह लहुम, ना उन्होंने कत्ल किया ईसा को, ना ईसा को उन्होंने सलीब पर चढ़ाया, बल्कि उन्हें मुशाबाह हो गया, शुबा हो गया, किसी को ईसा समझ के उन्होंने सलीब पर चढ़ा लिया, हमने ईसा को ऊपर उठा लिया, अल्लाह ताला कुरान में कहता है। तो ईसा अलैहि सलाम की तीन साल की दावत मेरे दोस्तों रिकॉर्ड है, और उसमें उन्होंने जो भी कारनामे कर दिखाए हम जानते हैं। और ये तीन साल की मुद्दत पर इन पर ईमान लाने वाले सिर्फ 12 अफराद थे मेरे दोस्तों, जिन्हें हवारीन कहा जाता है। और हवारीन ये ईसा अलैहि सलाम के तरीके पर थे, और ईसा अलैहि सलाम जाने के बाद ईसा अलैहि सलाम की दावत यही फैला रहे थे। और ये 12 जो थे बनी इसराइल से थे, और बनी इसराइल में इनका काम था, इन्होंने ईसा अलैहि सलाम ने जो दीन छोड़ा था उसमें कोई चीज की इजाफत नहीं की, यहां तक के ईसा अलैहि सलाम के शागिर्दों में एक शागिर्द थे जिनका नाम इस्खरीती, उनके शागिर्द का एक शागिर्द था जिसका नाम बोलिस, जिसे पॉल कहते हैं, जिसे इंग्लिश में पॉल कहते हैं, वो शुरू में बहुत बड़ा दुश्मन था ईसा अलैहि सलाम का, और ईसा अलैहि सलाम के हवारीन का, ईसा अलैहि सलाम को देखा नहीं, वो ईसा अलैहि सलाम के हवारीन का बहुत ही खतरनाक दुश्मन था, लेकिन बाद में वो ईसाइत इख्तियार कर लेता है, यानी मुसलमान हो जाता है। अब ये मुसलमान हो गया तो इसने अपने साथ बहुत सारी बिदात लाई, बहुत सारे बिदात लाई, ये समझिए कि इसने रोमन फिलोसफी को, ग्रीक फिलोसफी को इसने उस वक्त के इस्लाम के साथ जोड़ दिया, तो बहुत सारे नए नए आइडियोलॉजीज, नए नए अफकार, नए नए कॉन्सेप्ट्स पैदा किए। ये पहला आदमी है जो ये कहता था कि मुझे ईसा अलैहिस्सलाम नजर आ रहे हैं, ईसा अलैहिस्सलाम से मेरी मुलाकात हो गई, मैं उधर जाता हूं, ईसा अलैहिस्सलाम मुझसे गुफ्तगू करते हैं, ईसा अलैहिस्सलाम ये कहते हैं। ये पहला आदमी है जिसने बनी इसराइल के बाहर दावत का काम किया, और ये पहला आदमी है जिसने ये जो बुत परस्ती थी उन लोगों को अपने करीब जोड़ा, यानी ईसाइत के अंदर इसने बहुत सारी तब्दीलियां लाई, लेकिन बहुत तेज काम करता था, और बहुत ही मेरे दोस्तों फुल फ्लेज उतर के काम करता था, तर वो ताजा था, बहुत ज्यादा इसने काम किया, तो बहुत सारे लोग इसकी बात सुनने लगे, यहां तक कि ये ईसा अलैहि सलाम के 12 हवारीन मेरे दोस्तों उनके शागिर सारे दुनिया में फैल गए, सारे दुनिया में ये 12 थे, इन्होंने आगे बढ़ के बहुत बड़ी उम्मत बनाई, ये लोग अरब में भी आए, है ना। अब यही लोग असहाबे कहफ में, असहाबे कहफ का नौजवान के वाकयात आप जानते हैं, ये ईसा अलैहि सलाम के बाद के वाकयात थे, वो 12 नौजवान मुसलमान हो गए थे, एक दावी इनके पास आए थे जिन्होंने तौहीद पेश किया, और ये नजरान में उखदूद का वाकया हम जानते हैं, गड्ढों में उठा के लोगों को फेंका गया, ये तारीख हम जानते हैं। तो सारे दुनिया में ये लोग फैल गए मेरे दोस्त, और जहां कहीं भी गए ईसा अलैहि सलाम की दावत पेश करते थे। तो ईसा अलैहि सलाम जाने से लेकर तकरीबन 300 साल तक ईसाई क्रिश्चियन यानी सही रास्ते पर थे, सही इस्लाम जानते थे, बहुत कम थे जो बिदातों को मानते थे, ये तकरीबन फैल चुका था, पूरे वाकयात और पूरा नॉलेज, पूरा जो तालीमात फैल चुकी थी, यहां तक के 300 ईस्वी के बाद ये 300 साल तक ईसाइयत यानी क्रिश्चियंस, उस वक्त के जो मुसलमान थे वो लोग मेरे दोस्तों, उन्हें कोई हुकूमत नहीं मिली, किसी हुकूमत ने इस अकीदे को कबूल नहीं किया, ये बल्कि छोटे ग्रुप की शक्ल में, टोलियों की शक्ल में बस्ती घूमते थे और लोगों की इस्लाह करते थे। इन लोगों ने यहां तक काम किया कि फ्रांस में अक्सर लोगों को बदल दिया, जर्मनी में अक्सर लोगों को बदल दिया, और स्पेन में अक्सर लोगों को बदल दिया, नॉर्थ अफ्रीका में बहुत काम किया। इसीलिए हम देखते हैं कि जब इस्लाम आया इन इलाकों में बड़ी आसानी से फैल गया, वजह ये कि लोग पहले से तौहीद सुने हुए थे, और उसके बाद जब इस्लाम आया तो बड़ी आसानी से इन्होंने कबूल कर लिया। तो ये 300 साल तक बहुत फैल गए मेरे दोस्तों, यहां तक एक शख्स पैदा हुआ जिसका नाम अस्नायूस, ये आदमी पैदा हुआ, ये आदमी पैदा होकर इसने सबसे पहले ये दावा किया कि ईसा अलैहि सलाम क्या है, ये अल्लाह के बेटे हैं, नऊज़ु बिल्लाह, और ये सबसे पहला आदमी है जिसने ट्रिनिटी का कॉन्सेप्ट सुनाया। ट्रिनिटी क्या है ईसाइत में आप जानते हैं, बाप
बेटा और होली गोस्ट, इन तीनों को जोड़कर खुदा कहते हैं। ये तीन एक है, एक तीन है कहते हैं। एक अजीबोगरीब कॉन्सेप्ट सुनाते हैं, जैसे आप लोगों को समझ में नहीं आता वैसे ईसाइयों को भी समझ में नहीं आता, है ना। जैसे हम नहीं जानते क्या इसके पीछे क्या मगज है, वैसे वो भी नहीं जानते। ये एक मुअम्मा है, एक कॉन्सेप्ट है, वो चाहते हैं कि इसे फैलाएं। तो ये पहला आदमी है जिसने ये ट्रिनिटी का कॉन्सेप्ट फैलाया। अब जब इसने फैलाया बड़ी जोर से फैलाया, यहां तक कि उस वक्त जो कॉन्स्टेंटाइन था, जिसे कुस्तंतून कहा जाता था, रोमानी बादशाह, उसने इस अकीदे को कबूल कर लिया, वो ईसाई बन जाता है। क्योंकि देखा कि पूरी पब्लिक सब क्रिश्चियंस बन गए और सब ने जोर दिया कि बादशाह को भी क्रिश्चियन बनना चाहिए, तो आखिरकार मजबूर होकर वो क्रिश्चियन बना। लेकिन उसके जमाने में अब इख्तलाफ पड़ गया कि अस्नायूस ये नए बातें सुना रहा है, ईसा को खुदा का बेटा कह रहा है, तीन खुदा का कॉन्सेप्ट सुना रहा है, ये नई नई बातें आने शुरू हुई, तो फिरके बनने लगे, लड़ाई झगड़े हुए। तो उस वक्त एक शख्स निकले मेरे दोस्तों, उस वक्त एक बहुत बड़े मुजाहिद निकले, बहुत बड़े अल्लाह के बंदे निकले, जिनका नाम है आर्यूस। जिनका नाम है आर्यूस, ये लैटिन बोलते थे, ये लिबिया में पैदा हुए। ये वो आदमी है जिन्होंने अस्नायूस के साथ डिबेट किया और उसे बादशाह के मजलिस में हराया और बताए कि ट्रिनिटी और ईसा अलैहिस्सलाम कोई ताल्लुक नहीं, ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे नहीं है, ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं, वो मिराकल के तौर पर पैदा हुए, सही तौहीद पेश किए और बादशाह की मजलिस में उसे हराते हैं। और हराने के बाद बादशाह आर्यूस की बात सुन ले के मजलिस खत्म कर देता है। ये एक मुद्दत तक आर्यूस और उनके लोग बड़ी तेजी से घूमे बस्ती भर, सबको मुसलमान बनाते फिरे। उसके बाद कुस्तंतुन का बेटा आया, 325 में बहुत बड़ा हंगामा हो गया, तफसील में जाने का मौका नहीं। तो इतने फिरके निकल गए, इतनी परेशानी हुई, और आर्यूस का खास तौर पर मसला था, सब चाहते थे कि आर्यूस को खत्म कर दे, उसकी जमात को खत्म कर दे, ये लोग तौहीद बोलते हैं, तौहीद से नफरत पैदा हो गई। ये ट्रिनिटी कॉन्सेप्ट बहुत फैल गया था मेरे दोस्तों। तो मेरे दोस्तों यहां तक के 325 में कॉन्स्टेंटाइन ने सबको बुलाया, बुलाकर फिर बातचीत की, और उसके बाद कॉन्स्टेंटाइन मेरे दोस्तों ये जो है ये पुरानी रोमन्स हैं, है ना, इनके पास ये तीन खुदा के कॉन्सेप्ट मौजूद है। तीन खुदा के कॉन्सेप्ट मेरे दोस्तों तकरीबन हर मुशरिक के पास आप पाएंगे। कदीम मिस्री अकीदा आप उठा लीजिए, इजिप्शियन अकीदा, उनके पास भी ये तीन खुदा पाए जाते हैं। आप हिंदू उठा लीजिए, एक ब्रह्मा है, एक विष्णु है, एक शिवा है, एक ब्रह्मा है, एक विष्णु है, एक शिवा, यही ट्रिनिटी कॉन्सेप्ट है। और वही मेरे दोस्तों रोमन्स के पास भी था, ये सबके पास ट्रिनिटी कॉन्सेप्ट है। और ये जो कॉन्स्टेंटाइन जो रोमन था, लोगों की मजबूरी में, लोग जब ज्यादा हो गए, मेजोरिटी मजबूर किए, तो ईसाई हुआ, तो चाहता था कि ईसाइयत को रोमन से जोड़ दें, रोमन के अकायद से जोड़ दें। तो इसने बहुत मुकम्मल कोशिश की, और इस ये करता ये था कि इसने एक ग्रुप बनाई थी मशवरा कमेटी के तौर पर, उसमें पूरे कदीम रोमन्स थे जो बाद में ईसाई बन गए। अब जब भी नया अकीदा आता इनके पास देता, ये लोग उस अकीदे को लेते, लेकर अल्फाज बदलते, नामों को बदलते, और पुराना जो मुशरिकाना अकीदा उसे बाकी रखते, पुराना मुशरिकाना अकीदा उसे बाकी रखते। इसीलिए इन्हें रोमन कैथोलिक कहा जाता है। ये रोमन कैथोलिक वो हैं जो अपने चर्चस में आज भी बुत रखते हैं। इनके यहाँ मरियम अलैहिस्सलाम का बुत है, इनके यहाँ ईसा अलैहिस्सलाम का बुत है, दूसरे मजाहब के बुत है, आज भी बुत को मानते हैं, है ना। और ऑर्थोडॉक्स भी तकरीबन ऐसे ही है। एक प्रोटेस्टेंट है जो ये बुतों को नहीं मानते, ये उनके चर्चस में बुत नहीं होते, वो अल्लाह को पुकारते हैं और वो नबी सासों में नबी मानते हैं। लेकिन मसला यहां पर अटक गया, वो कहते हैं कि नबी सिर्फ अरब के लिए है, वो कहते हैं नबी सिर्फ अरब के लिए, हम गॉस्पल ऑफ बर्नबास को मानने वाले हैं। ये प्रोटेस्टेंट मेरे दोस्तों सुलेमान अल कानूनी के जमाने में आए, सुलेमान अल कानूनी के जमाने में आए, और सुलेमान कानूनी ने इसे माली मदद की। मार्टिन लूथर जो इनका बड़ा है, इसे सुलेमान अल कानूनी इसे स्पॉन्सर करते थे। क्यों? क्योंकि ये ईसाई शिया को स्पॉन्सर कर रहे हैं, ये सफवी को स्पॉन्सर कर रहे हैं, पीछे से खंजर ठोक रहे हैं। तो सुलेमान अल कानूनी के पास मार्टिन लूथर जब आया, जो प्रोटेस्टेंट था, ये आके जब इसने अपनी बातें सुनाई, तो सुलेमान अल कानूनी उस वक्त उस्मानी बादशाह, है ना, इस खिलाफत उस्मानी के बादशाह, उन्होंने मार्टिन लूथर पर खर्च किया, उसे बाकायदा तनख्वाह देते थे, और वो जर्मनी में रहता था और वहां से तौहीद सुनाता था। सुलेमान अल कानूनी चाहते थे कम अज कम तौहीद तो मान ले, लोग बिल्कुल बिगड़े हुए बुत परस्ती में चले गए, कम अज कम तौहीद की तरफ तो आए, बाद में नबी मानना इनके लिए आसान हो जाएगा। इस अंदाज से ये सोचकर सुलेमान अल कानूनी ने उन्हें स्पॉन्सर किया और माहाना तनख्वाह देते थे मार्टिन लूथर को। बहरहाल सुलेमान अल कानूनी की वाकत आपने सुन लिया, है ना, जो बहुत बड़े बादशाह रहे, जो पूरी तफसील आपने सुन ली। बहरहाल मेरे दोस्तों ये जो ऑर्थोडॉक्स और रोमन कैथोलिक हैं, ये बुत परस्त हैं, आज भी बुत परस्त हैं। तो उसके बाद कॉन्स्टेंटाइन ने ये कमिटी से ऐसा पूरे ईसाइयत को बुत परस्ती में बदला दिया, मुशरिकाना अकीदा बना के उसने प्रोटोकॉल्स लिखे,
उसमें सबसे पहला लिखा गया कि ईसा अल्लाह के बेटे नऊज़ु बिल्ला, और ट्रिनिटी कॉन्सेप्ट को मानता है, जो इस अकीदे को नहीं माने उसे कत्ल कर दिया जाएगा। 10 पॉइंट या फिर 12 पॉइंट्स लिख के वो आर्यूस और दूसरे अहले तौहीद और दूसरे फिरकों को जमा करके कहता है कि इसमें दस्तखत डालो, मान लो। चाहता था कि फिरकों के मसाइल खत्म करे, लेकिन मेरे दोस्तों पूरे फिरकों ने दस्तखत डाला, आर्यूस और उनके लोगों ने खत नहीं डाला, दस्तखत डालने के लिए तैयार नहीं थे, और उसके बाद उन सबको कत्ल कर दिया गया मेरे दोस्तों, सबको भगा दिया गया, और सब जान बचाने के लिए सारा यूरोप में घूम गए और अरब में चले गए, इधर उधर चले गए। यही लोग हैं जिनके ताल्लुक से नबी सासम कहते हैं कि देखो ईसाइत में आरिसीन मौजूद है, अहले तौहीद मौजूद हैं, तुम इस्लाम नहीं कबूल करोगे तो वो इस्लाम में नहीं आएंगे, वो इस्लाम में नहीं आएंगे, वो गुनाह तुझ पर जाएगा। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आरिसीन का जिक्र करते हैं, यही आरिसीन है, आर्यूस अरबी में आरिसी हो गया, उसके फॉलोअर्स को आरिसीन कहा गया। और अहले इल्म ने, शेख इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह वगैरह ने बुखारी की तफसीर में आरिसी के ताल्लुक से कहा, आरिसी वो लोग हैं जो अब्दुल्ला बिन अरीस की तबाह करते हैं, आर्यूस ही अब्दुल्ला बिन अरीस है मेरे दोस्तों, आर्यूसी अब्दुल्ला बिन अरीस थे जिन्होंने तौहीद का पैगाम सुनाया। तो कहा जाता है कि आर्यूस की तबाह करने वाले एक मुद्दत तक मौजूद थे, बहुत तवील अरसे तक मौजूद थे, और ईरान में बहुत ज्यादा तादाद में थे, स्पेन में बहुत ज्यादा तादाद में थे, और 560 AD में आखिरी लोग जो आर्यूसी अकीदे को मानते थे, तौहीद को मानते थे, स्पेन में कत्ल कर दिए गए। आखिरी लोग थे जो बतौर ताकत मौजूद थे, इनकी जमात थी, तौहीद सुनाते थे, लेकिन स्पेन के अंदर इन्हें कत्ल कर दिया गया, सबको कत्ल कर दिया गया। गोया के जो आखिरी रोशनी थी, टमटमाती रोशनी, इसे भी भस्म कर दिया गया। आप देखते हैं 10 साल के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हो रहे हैं, 10 साल के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में पैदा हो रहे हैं। अल्लाह ताला ने तवील मुद्दत इस वजह से छोड़ी थी कि आरिसीन मौजूद हैं, वो तौहीद का पैगाम सुना रहे हैं, और अहले तौहीद, तौहीद के शायकीन को तौहीद में बाकी रखे हुए हैं, बुत परस्ती से लोगों को निकाल रहे हैं। तो यही है मेरे दोस्तों आरिसी, और ये आर्यूस थे, कत्ल कर दिए गए, और उसके बाद ये इनकी बहुत बड़ी खिदमत थी, और इनके नाम जो है आप हदीस में सुन रहे हैं। तो अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला इन्हें जो है जन्नत दें, इनके कब्र को मुनव्वर करें। इन्होंने बादशाह की मजलिस में, है ना, ये ट्रिनिटी के कॉन्सेप्ट के दरमियान ठहर कर इतनी बड़ी खिदमत की और इतना बड़ा मुनासरा किया, और ये जालिमीन को हराते रहे और बताते रहे कि ईसा अल्लाह के बेटे नहीं है। मेरे दोस्तों ये जो चीज है आज भी आप पाएंगे, आज भी पाएंगे आप, आज भी जो बड़े बड़े ईसाई हैं, जो इस फन के माहिर हैं, बाइबल के माहिर हैं, उनको मालूम है कि मोहम्मद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसे मुसलमान मानते हैं वही हैं जो किताब में जिक्र है, बाइबल में जिनका जिक्र है वो वही हैं, कोई और नहीं है। क्योंकि ये जो आखिरी नबी आएंगे कह के डैनियल नबी ने, इस्माइल ने, इलियास ने बाइबल के मुताबिक जो खुशखबरी सुनाई है, ये कौन है? इसकी तफसीर उनके पास नहीं है, क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम के पास बात, वो किसी नबी को मानते ही नहीं। अच्छा, ईसा के बाद नबी आएंगे, ईसा ने कहा है, तो कौन है वो? उनके पास तफसीर नहीं है, इसीलिए ये कहते हैं कि ये जो फरकलीत का माना, खुश रहना, हिदायत में आना, नेमतों को माना, ये मुख्तलिफ तफसीर सुनाते हैं। लेकिन ग्रीक लैंग्वेज में ग्रीक माहिरीन और आज के जो बड़े बड़े पास्टर्स, बड़े बड़े पादरीस हैं, अच्छी तरीके से जानते हैं मेरे दोस्तों ये फरकलीत कोई और नहीं है, यही मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस वाकये से हमको ये मालूम कर लेना चाहिए मेरे दोस्तों कि इस्लाम बहुत बड़ी नेमत है, इस्लाम बहुत बड़ी नेमत है। हमारे पास अल्लाह ताला ने हक दिया है, हमको अल्लाह ताला ने जिम्मेदारी दी है कि इस दीन को उठाकर पेश करो। अल्लाह ताला ये कहता है कि आप अहले किताब को बुलाओ, ईसाइयों को बुलाओ, यहूदियों को इस्लाम की तरफ से बुलाओ, और कानून सिखाता है, कहता है ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए, قل يا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله। اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ انہیں بلائیے, ان عیسائیوں کو بلائیے, ان یہودیوں کو بلائیے, کہیے کہ آؤ ہم, یہ جو کامن ٹرمز ہیں ہمارے درمیان, تمہارے اور ہمارے درمیان جو کامن چیزیں ہیں, متفق علیہ چیزیں ہیں, انہیں اٹھا کر بات کریں گے۔ کیا کامن ہے؟ پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ نعبد الا اللہ, اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کریں۔ ये तुम भी कहते हो, ये तुम भी कहते हो, हम भी वही कहते हैं, अल्लाह नाबुद इल्लल्लाह वला अल्लाह नाबुद वला नुशरिक बिही शैया, और अल्लाह के साथ शिर्क ना करें, अल्लाह ही की बात करें, शिर्क ना करें, ये तुम भी कहते हो, तुम्हारे पास भी है। वला यत्तखिद बअदुना बअदन अरबाबा मिन दूनिल्लाह,
हम एक दूसरे को खुदा ना बनाए, हम एक दूसरे को खुदा ना बनाए, बल्कि हम इंसान इंसान है, अल्लाह अल्लाह है, उसके साथ शिर्क नहीं करेंगे, उसी की इबादत करेंगे। ये तीन कॉमन प्लेटफॉर्म्स में है। अल्लाह कहता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ईसाइयों को बुलाइए, यहूदियों को बुलाइए, इन तीन कॉमन प्लेटफॉर्म से बुलाइए, इन तीन चीजों को मानते हैं, वो जो मानते हैं हम मानते हैं उसमें बुलाइए, और उसके बाद कहिए कि देखो यही तौहीद है, इसी को मैं पेश कर रहा हूं, इसको मान लो। मेरे दोस्तों, ये हुक्म है कुरान के अंदर, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी जिंदगी इसी पर काम किया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरुज़्ज़मान नबी हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कोई नबी आने वाले नहीं है। तो बाइबल के अंदर जिनका जिक्र आया है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कोई और नहीं है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम और आपको इस दीन का शुऊर दें, इस दीन की अहमियत जानने की तौफीक बख्शे, और इस दीन के लिए मर मिटने की तौफीक बख्शे, इस दीन के लिए हमसे जो भी मुमकिन कोशिश है करने के अल्लाह ताला हमें तौफीक दे। अकुलु कौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम सारिल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म्बिन व ख़ातिया फ़स्तग़फिरुहु इन्नहु वल ग़फूरुर रहीम व सल्लल्लाहु अला नबिना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.